نازیبا سلوک ہی نہیں ہے بلکہ سنگین الزامات ہیں کاشانہ میں مقیم بچیوں کی جانب سے، جن کا الزام ہے کہ ان کو زبردستی شادی کے لیے بھی مجبور کیا جا رہا تھا، اور کچھ ایسے معصوم مقاصد تھے جن کو پورا کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی جن کی راہ میں ان کی انچارج رکاوٹ بنی۔ کچھ بچیوں سے بات چیت کر لیتے ہیں۔ ابھی آپ بتا رہی تھیں کہ کچھ کمرے ڈیکوریٹ کیے گئے، آپ لوگوں کو کچھ لوگوں سے ملنے کو کہا گیا، تیار ہو کے جانے کو کہا گیا، تو وہ سارا کیا معاملہ تھا؟ جی، ہماری شادیاں کروانا چاہ رہے تھے، اور چاہ رہی تھی جو 18 سال کی بچیاں، اس سے بھی چھوٹی بچیاں 17 سال کی، ان کی شادی ہو جائے، اور الگ الگ طرح کے بوڑھے بوڑھے آدمیوں کو، 50-60 سال کے آدمیوں کو بلا کے آفس میں اٹھاتی تھی، اور ہمیں کہتی تھی تیار ہو کے آؤ، اور ہمیں دکھاتی تھی، اور وہ لوگ جب پسند کرتے تھے، اور ادھر کمرے ڈیکوریٹ کیے جاتے تھے، ادھر بچیوں کے ساتھ رہنا اور ان آدمیوں نے ادھر رہنا، اور بعد میں وہ لڑکے اور آدمیاں ادھر آ کریں گے، اور بہت سارے آدمی ادھر آتے تھے اور ہمارے سے بہت عجیب طرح کا سلوک کرتے تھے، اور بہت گندی نظروں سے دیکھتے تھے، اس طرح کی چیزیں کرتے تھے۔ تو کبھی کوئی آیا نہیں، کہیں شکایت نہیں لگائی آپ لوگوں نے؟ میڈم، ہمیں ڈرا کے اتنا رکھا تھا، اتنا دھمکایا ہوا تھا کہ ڈی جی ہمیں دیکھتی تھی تو ہم سہم جاتے تھے، وہاں کھڑے رہ جاتے تھے، ہم کو کسی کو کچھ بتانے کے لائق نہیں رہ گئے تھے۔ آپ مجھے بتائیں کیا اصل کہانی کیا تھی، آپ کا بھی جو ہے وہ اس طرح سے کوئی تجربہ ہوا؟ جی، ڈی جی آئی تھی، انہوں نے بہت برے طریقے سے سب سے بات کی تھی، اگر ہم ان کی کوئی بات کا جواب بھی دیتے تھے تو وہ ہمیں برے طریقے سے بول کے کہتی تھی اپنی آنکھیں نیچے رکھو، ادھر نہ دیکھو۔ مار پیٹ بھی ہوتی تھی؟ مارتی تو نہیں تھی، لیکن بولتی بہت برے طریقے سے تھی، چلا چلا کے گندی ورڈنگ یوز کرتی تھی، اور کیا اس کا نام ہے، لڑکیوں کے لیے رشتے لاتی تھی، انہیں دکھاتی تھی، اور سائمہ کے جو بھائی آئے تھے ان میں سے ایک کو کہتی تھی، ادھر لڑکی تھی، کہ اس سے اس کی شادی کر دیں گے، اور اس سے پھر یہیں پہ ہی کک بنا دیں گے، اور یہیں پہ یہ راہ کرے گی اس کے ساتھ ہی، اور یہاں تک یہ کہا تھا اسے کہ تم نے اپنے گھر والوں کو بھی نہیں بتانا، چھپ کے شادی کریں گے اور ادھر ہی رہیں گے۔ تو پھر ہماری میم افشاں نے ان کے خلاف ایکشن لیا، اور اب انہیں بھی نکالا جا رہا ہے۔ اسی وجہ سے ڈی جی نے ابھی بھی یہ کہا کہ میں دوبارہ اس ادارے میں آپ لوگ کو آ کے دکھاؤں گی اور سب کچھ کروں گی، دھمکیاں دی ہیں، اسی لیے وہ ہماری میڈم کو نکالی ہیں تاکہ وہ دوبارہ یہاں پہ آ سکے۔ بالکل، یہ تو بڑی خطرناک بات ہے، آپ بھی بتائیں آپ کا کیا ایکسپیرئنس ہے یہاں پر؟ میں سمجھ سکتی ہوں آپ کے لیے بڑا مشکل ہے، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے، لیکن ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن جب بتائیں گے تو پھر ہی مسئلہ حل ہوگا۔ کب سے رہ رہی ہیں؟ 3 سال سے ہی رہ رہی ہوں۔ جو ڈی جی کی لینگویج تھی وہ بہت زیادہ گندی ہوتی تھی، ہمارے دن کو رات کو اینی ٹائم ادھر رہتی تھی ڈی جی، اور جو اس نے اپنی طرف سے ملازم بھیجے تھے ان کے ساتھ مرد بھی آتے تھے، ان کے ساتھ لڑکے بھی آتے تھے، جو 9th 10th کے اسٹوڈنٹ تھے، شرٹ اتار کے سارا دن وہ براندوں میں پھرتے تھے، اور ایک دو چھوٹی بچیوں کو انہوں نے چھیڑا بھی تھا۔ پھر آپ لوگوں نے کسی کو شکایت نہیں لگائی، ڈی جی کو نہیں بتایا اس ٹائم کی؟ تو ڈی جی نے بھیجے تھے، اگر ہم ڈی جی کو بتاتے تو اس نے ہمیں ادھر سے نکال دینا تھا، ہم نے میڈم افشاں کو بتایا، میڈم افشاں نے ایکشن لیا، پھر ساری اپلیکیشن ہم نے لکھ کے دی، سائن کیے، اس کے باوجود پھر اب سپرینٹینڈنٹ کو ہی ڈسچارج کیا جا رہا ہے۔ اگر یہ میڈم چلے گئے تو ہمارے ساتھ تو پھر وہی سلوک ہونا شروع ہو جائے گا دوبارہ سے۔ بالکل، یہ بڑی انفارچونیٹ کنڈیشن ہے۔ کچھ بچیاں اور موجود ہیں، آپ بھی بتائیں، ضرور بتائیں آ کے کہ یہ جو معاملہ بتایا جا رہا ہے کہ ایک تو زبردستی شادیوں کی دھمکی دی گئی تھی، اور دوسرا مردوں کو یہاں انٹر ہونے دیا جا رہا تھا، تو یہ سارا معاملہ تھا کیا؟ کمرے کیوں سیٹ کیے جا رہے تھے؟ کہیں آپ لوگوں سے کبھی کوئی غلط فرمائش تو نہیں کی گئی؟ نہیں، وہ جو کمرے ڈیکوریٹ کیے جا رہے تھے وہ انہیں کے لائے ہوئے کچھ آدمی تھے، اور ہم لڑکیوں کو کہتے تھے کہ تیاروں کے نیچے آؤ، ہمیں ان کو دکھایا جاتا تھا تاکہ وہ ہمارے رشتے رہے، اور وہ اتنی بڑی بڑی عمر کے لوگ ہوتے تھے، تو 4-4.5 سال اس کے قریب، یعنی کہ 40 تک اس سے بھی بڑھ کر ہوتے تھے، اور ہم نہیں چاہتے کہ ڈی جی میم دوبارہ آئیں اس کشانہ میں، تو یہ کشانہ پھر سے تباہ ہو جائے، اور یہاں ان کا کوئی بھی شک بندہ نہیں آنا چاہیے۔ بالکل، یہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب جو صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر کے اجمل چیمہ، ان کو تو وزارت سے ہٹا دیا گیا تھا، ان کا یہاں پہ ابھی بھی کوئی رول ہے؟ آتے جاتے ہیں کوئی ان کے لوگ آتے ہیں ان کی طرف سے؟ آئی تھنک مجھے شاید کوئی لوگ آتے ہوں، لیکن جو آدمی آتے تھے وہ آتے ڈی جی کی طرف سے ہی، اجمل چیمہ ان کی طرف سے ہی آتے تھے، اور جو بھی آتے تھے ایسی نظروں سے دیکھتے تھے ہمیں، بہت گندی نظروں سے دیکھتے تھے، اور یہ کہاں کہاں انصاف ہے کہ لڑکیوں کو تیار کرا کے دکھایا جائے آدمیوں کو کہ وہ کیسی لڑکیاں ہیں یہ وہ، اور کمرے ڈیکوریٹ کرائے جائیں، لڑکیوں کو یہاں بٹھائیں اور آدمیوں کے سامنے ہمیں دکھایا جائے، لڑکے ینگ آ کے یہاں پہ شرٹیں اتارے ہیں، اور ہمیں عجیب ماحول تھا یہاں کا۔
और अगर ये सुप्रिटेंडेंट ने आके डीजी के खिलाफ एक्शन लिया है तो इनको ही निकाला जा रहा है ताकि हमारे साथ दोबारा ऐसी चीज़ें हों। और डीजी यही चाहती है कि हमारी शादियाँ की जाएँ, हमारे साथ गलत हो। अब डीजी बदला लेने के लिए हमारे साथ ये सब कुछ कर रहेगी। आपके घर वालों को मालूम है कुछ? हमारे घर वालों को कुछ नहीं मालूम। आप यहाँ क्यों हैं, आपके घर में क्या मसाइल हैं? मेरे मैं इसलिए यहाँ पे आई हूँ, मेरे पापा की डेथ हो चुकी है, मम्मा है, मम्मा अफोर्ड नहीं कर सकती, हम चार बहन भाई हैं इसलिए हम लोग अलग अलग हॉस्टल्स में हैं, मम्मा अफोर्ड नहीं कर सकती थी मेरी फीस, मैं 10th 9th में पढ़ रही हूँ इसलिए मुझे यहाँ आना पड़ा। बड़ी अनफॉर्चुनेट कंडीशन है हर बच्चे की, यहाँ पर इसी तरह से स्टोरी है। आप कितने अरसे से यहाँ रह रही हैं और क्यों रह रही हैं? मुझे 7 साल हो गए हैं और मेरे भी अबू फोत हो गए हैं और अम्मी यार हम 5 बहन भाई हैं। तो मेरी बड़ी बहनों की अम्मी ने शादी की है 2 की और वो इसलिए वो अफोर्ड नहीं कर सकती। तो इधर इनको मालूम था आपकी अम्मी को कि यहाँ पे आपके साथ क्या सलूक हो रहा है? पहले बताया था अम्मी को, मैडम ने भी बताया था, तो फिर मैडम ने सारा मसला खुद हल किया था, सारा कुछ बोला था, तो कुछ दिन तक तो ठीक हो गया था, तो उन्हें तो यही आके ठीक हो गया, लेकिन अब मैडम को भी उन्होंने निकाल दिया, फिर से वही सब कुछ ही रो रहा, अब ये सारी बात का उन्हें कुछ नहीं। तो अब आप अगर ये चेंज हो जाती हैं तो फिर आपका क्या होगा, फैसला क्या होगा? आप लोग यहाँ रहेंगे, चले जाएंगे, क्या कहेंगी? मैं यहाँ नहीं रहूँगी अगर मैम चली जाएंगी तो। कहाँ जाएंगी? घर ही। तो घर वाले रख लेंगे आपको? पता नहीं, ये तो। कौन सी क्लास में पढ़ती हैं? फर्स्ट ईयर में पढ़ती हैं। और आपका फीस वगैरह यहाँ से सारा कुछ जाता है? जी मैडम देती है। जी बिल्कुल, यकीनन ये तो एक आफियत थी यंग बच्चियों के लिए, और हुकूमत ने अगर एक इदारा बनाया था तो वहाँ पर सिक्योर होना चाहिए था, बच्चों का तहफ़ होना चाहिए था और बच्चे पुरएतमाद होने चाहिए थे, लेकिन सिर्फ एक जो इनकी सुपरिटेंडेंट हैं उनके अलावा इनको किसी पर एतमाद नहीं है। और ये तश्वीशनाक बात है कि अगर यहाँ पर कुछ गलत नहीं हो रहा तो फिर ये बच्चियों का एतमाद इतना डगमगाया हुआ क्यों है? काशाना में इस वक्त हम मौजूद हैं और जैसा कि हम पहले बता रहे हैं कि यहाँ पर जो बच्चियाँ हैं तकरीबन जो है वो बिल्कुल कम उम्र से लेकर 18 साल तक की बच्चियाँ यहाँ पर मुकीम हैं, और जो कंडीशन ये बनी है और इस टाइम ये जो बच्चे बहुत ज़्यादा सहम गए हुए हैं, कुछ बच्चियाँ रो रही हैं, उसकी वजह ये बताई जा रही है कि इनकी जो इंचार्ज है उनको यहाँ से जो है वो निकाल दिया गया है, उनको OST बना दिया गया है, जिसकी वजह से इन बच्चियों को ये खतरा है कि अब वो लोग जो कि इनकी ज़बरदस्ती शादियां कराना चाहते थे, इनको यहाँ से भेजना चाहते थे, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। इनकी ढाल बनकर जो खड़ी थी इनकी इंचार्ज, वो अब यहाँ पर मौजूद नहीं होंगी। बच्चों से बातचीत कर लेते हैं, बच्चों से बात कर लेते हैं और जानते हैं कि वो क्या कहती हैं। आप मुझे बताएं कि आप रो क्यों रही हैं, आखिर मसला क्या है? हमारी मैडम को इंचार्ज किया जा रहा है और हम यहाँ नहीं रह सकते अपनी मैडम के बगैर, या हमें अपने माँ बाप के हवाले कर दिया जाए, या हमें यही मैडम चाहिए, हमें इसके अलावा और कोई मैडम नहीं चाहिए। क्या खतरा क्या है यहाँ पे आपको? क्योंकि डीजी आती थी वो इतनी लैंग्वेज बोलती थी, कोई भी अपने बच्चों के साथ ऐसे बुरी लैंग्वेज नहीं बोलता जैसे वो बोलती है। हम तो बच्चे हैं, हमारी ये छोटी छोटी आपियों को पढ़ने का शौक है, कहती मैं इनकी शादियां करवा दूँ, क्या इनकी शादियां करने की उम्र है? अभी हमारी पढ़ने की उम्र है, अभी हमने अपने हाथ पाँवों पर खड़े होना है, हमने कुछ बन के यहाँ से निकलना था जो अब हमारे साथ इस टाइम हो रहा है। जी ये सुना आपने कि ये बच्चियाँ बिल्कुल छोटी छोटी हैं और इनको खौफ इस चीज़ का है कि इनकी ज़बरदस्ती शादियाँ कराने का जो प्लान है वो बनाया गया है। एक तरफ हम चाइल्ड मैरिजेस एक्ट पास करा रहे हैं, बिल बना रहे हैं, और दूसरी तरफ काशाना में जो कि हुकूमत की निगरानी में बच्चियाँ हैं जिनके वालदैन उन्हें छोड़ जाते हैं या कोई ट्रस्ट करके यहाँ पर छोड़ जाता है, उनको यहाँ पर लाया गया है। बाहर जो है वो महकमा सोशल वेलफेयर और पुलिस के लोग मौजूद हैं और ये बच्चियाँ इसी खौफ से यहाँ पर परेशानी के आलम में कुछ और बच्चों से बात करते हैं। यहाँ पे रहने में मसला क्या है? यहाँ पे रहने में ये मसला है, हमारे मेरे मम्मा के तलाक हुई है, मम्मा यहाँ पे छोड़ के गई है, इस वजह से कि यहाँ पे हमारी शादी हो जाए, उन्होंने हमें यहाँ पे छोड़ा ताकि
आप इधर मुझे बताओ आप क्या क्या कह रही हो? हमारे मम्मा पापा ने इन्हें मैडम के सामने छोड़ा, इन्हें मैडम के पास रहे। हमारे मम्मा पापा जब तक नहीं आएंगे तब तक हमारे मैडम और हम नहीं जाएंगे। ये सब बच्चियां खौफ जदा हैं, खौफ का हरास का शिकार हैं और यकीनन ये एक टाइम बड़ी तशवीशनाक। आप मुझे बताओ आपको यहाँ पर किसी से मिलवाया गया, कहा गया कि जी आपकी शादी करा दी जाएगी? जी मेरा नाम मारियम और मैं इधर पढ़ने के लिए आई हूँ, लेकिन जब डीजी आंटी आई हैं, डीजी मैडम, तो उन्होंने 40-40, 50-50 साल के लड़के ढूंढे हमारे लिए, हमारी शादियाँ करने के लिए। लेकिन हमने कहा हमारे पढ़ने की उम्र, हमें इधर से निकाला, हरासा किया गया, हमने बहुत ज़्यादा तजुर्द किया है। ये मैडम के आने से हमें जीने की तमन्ना हुई और अभी इसी से कोई डिस्चार्ज किया जा रहा है, ये कहाँ का इंसाफ है? आप इंसाफ के साथ चलें। आप मुझे ये बताएं कि कभी कोई गलत काम भी करवाया गया आप लोगों से, या कहा गया है किसी से मिलने को कहा गया है? जी ऑफिस में कहते थे तैयार हो के आओ, हमने आदमियों को दिखाना है, और जो वो साइमा इधर की जिसे वार्डन के तौर पे भेजा गया था, उसके भाई शर्टें उतार के, जवान भाई थे 9-10 के स्टूडेंट थे, उसे शर्टें उतार के इधर फिरते थे और छेड़ते भी थे कि पतली कमर वाली है, जैसे गंदी लैंग्वेज इस्तेमाल करते थे। बिल्कुल ये बड़ी खतरनाक बात है, हुकूमत का इदारा है, छोटे छोटे बच्चे इस टाइम सब बच्चे रोते हुए नजर आ रहे हैं और ये कंडीशन ऐसे लग रही है जैसे कोई मातम यहाँ पर हो रहा हो। कुछ और बच्चों से बात करते हैं। आप मुझे बताएं कभी दिखाया गया किसी को, किसी से मिलने को कहा गया ऑफिस में बुला के, क्या मसला है? हमारे मैडम हमारे लिए इतना कुछ कर दिया, इन्होंने पहले डीजी थी, उन्होंने हमारे मैडम आपियों को ऐसे कहा तुम लोगों की शादी कर देंगे, तुम लोगों का पढ़ने की उम्र नहीं है, तुम लोगों की शादी करने की है, उन्होंने इतना कहते थे, इतनी गंदी गंदी गालियाँ देती थी और हमारे हमें भी इतना बुरा बोलते थे, कहते थे ये गंदी है, तुम लोग इनके साथ रहना चाहते हैं। हमने कहा हम अपने आप ही के साथ हैं, अब हमारी मैडम हमारे लिए इतना कुछ करते हैं, अब सारे कहते थे तुम लोगों के साथ है, अब झूठा हमारे साथ वो कहते थे हम सारे तुम लोगों के साथ हैं, अब कोई भी हमारे साथ नहीं, सारे झूठा कराते थे। बाहर इस टाइम जो है वो सोशल वेलफेयर के लोग खड़े हैं, आप नहीं चाहते कि आप उनके पास जाएं, वो हिफाजत में रखेंगे? नो हम नहीं चाहते, हमारी मैडम बस यही सही है, हमने उनके साथ नहीं जाने, इतने बुरे आया हमने नहीं रहना, हमने सीएम यहाँ पे आए थे, वजीर आजम की वाइफ भी आई थी, बुशरा बीबी भी आई थी, उन्होंने क्या कहा था? बुशरा बीबी भी आई थी, उन्होंने बच्चों कहते थे कि ये बिल्कुल बच्चे यहाँ रहने वाले नहीं, इनको यहाँ से निकाला जाए, इनका माहौल बिल्कुल अच्छा नहीं है, खुद वो पूरा मेकअप करके आई थी, और बच्चों कहती ये लोग मेकअप करते हैं, ये लड़कों को छेड़ते हैं, ऐसे कहती थी और फिर सर उस्मान आते थे, वो हमारे लिए इतना कुछ लेके आते थे और हमारे साथ देते थे, हमेशा हमारा साथ देते थे, और अब जब डीजी का ट्रांसफर हुआ तब से सब मिल के हम ऐसे कर रहे हैं, अब कोई भी सियासत नहीं है जो हमारे साथ हो, कोई तो हमारे साथ है, एक हमारी मैडम ही है, उनका भी यहाँ सब लेके जा रहे हैं अभी यहाँ पाकिस्तान में। ये इनसिक्योरिटी, ये खौफ, ये इसलिए है कि अगर ये यहाँ पर जो इंचार्ज हैं चली जाएंगी तो एक मरतबा फिर इन बच्चों को उन लोगों के हवाले कर दिया जाएगा जो इनके ख्याल नहीं करते। ये चेहरा दिखाएं आप, ये छोटी सी बच्ची, ये हुकूमत के पास क्या इसलिए छोड़ी गई थी कि ये इस तरीके से इनको डील किया जाए, इस तरीके से ट्रीट किया जाए? अगर किसी को ठीक है तब्दील करना है, चार्ज लेना है, करना है, लेकिन बच्चों का एतमाद, बच्चों में ये जो खौफ हरास फैल रहा है ये तो इनकी नशोनुमा के लिए, इनकी जहनी, इनकी जिस्मानी तंदुरुस्ती के लिए बहुत खतरनाक है। हम आपके साथ हैं और कोई आपको कुछ नहीं कहेगा।
काशाना के इंचार्ज मौजूद हैं जिनकी जो जिनको ट्रांसफ़र करने के बाद बच्चियों की ये हालत है, इनका एतमाद और किसी पर नहीं है और बच्चियां बहुत ही अजीब सिचुएशन में हैं। छोटे छोटे बच्चियां रो रही हैं, बच्चियों ने ये कंप्लेन की है कि उनकी ज़बरदस्ती शादियां कराने की कोशिश की जा सकती है। आप तक क्या इत्तला पहुँची है, क्या वाकई सोशल वेलफेयर के लोग इन्वॉल्व हैं, हुकूमती लोग इन्वॉल्व हैं? बच्चियों का तो ट्रस्ट पूरी तरह से टूट गया है। अपने पैगाम सबको पहुँचा रही थी कि मेरे को ये परेशान है और ये करवाया जा रहा है। आज पुलिस ने यहाँ पे हमारा दाली दरवाज़ा तोड़ के अंदर आ दिया और मुझे पता है किसी टाइम भी उन्होंने बच्चियों की रहायशी कमरों के दरवाजे तोड़ दिए। ये यतीम बच्चियों का दार है जिसके वकार को आज पैमाल किया गया है, इससे बड़ी नाइंसाफी और गैर कानूनी काम नहीं हो सकता। मैं अपनी नौकरी छोड़ने पर भी तैयार हूँ, मुझे इस पर कोई एतराज़ नहीं। मैं यहाँ रहूँ या ना रहूँ, जो इंतजाम मैंने किए हैं, जो सवाल मैंने उठाए हैं, उनकी आला सफाफ मेरा यही मेरी यही अपील है वज़ीर आज़म से, वज़ीर आला से और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, वरना ये बच्चियाँ कभी भी ज़िंदगी में अपने हक के लिए आवाज़ नहीं उठा सकेंगी। अगर अब इस टाइम उनको निशाना बनाया था जिस अदारे में मेरे साथ ये किया गया है, वहाँ पे इन बच्चियों के साथ क्या होगा? अच्छा, क्या क्या किया है ये? अभी अगर आपकी जगह कोई और इंचार्ज आके संभाल लेती है तो इन बच्चियों को क्या खतरा है? जो यहाँ पे एंट्रेंस मैंने रोक की दी थी गैर मर्दों की, जो मुझे यहाँ पे कमरे से जाने के ऑर्डर अहकाम दिए गए थे अपने आला हुकाम की तरफ से, उसके ऊपर मैंने अपनी कंप्लेंट फॉरवर्ड की थी। जो बच्चियों की शादियाँ करवानी थी उसके बाद रहायशी कमरे तैयार करवाए गए थे, उनकी तहकीकात करवाई। उसके लिए रहायशी कमरे तैयार कराए गए? एक हमारे सूबाई वजीर है जो हमारे सबका मिनिस्टर थे, जो मेरी सिर्फ सेक्रेटरी से बात करने के बाद यहाँ पर दंदनाते हुए आए थे, लड़कियों के कमरों में बगैर इजाज़त गए, मेरी कुर्सी पे आके बैठ गए और मुझे वो सबके सामने कह के गए तुमने ये बात निकाली है तो मैं तुम्हें यहाँ से ट्रांसफ़र करवा के जामपुर भेजूँगा। अजमल चीमा साहब की बात कर रही हैं? जी बिल्कुल। उनको तो हटा दिया गया वजारत से? मेरी इस दरख्वास्त के बाद ये हटाया गया था जुलाई के महीने में, मैंने 12 जुलाई को अपनी कंप्लेन फॉरवर्ड की थी। उनकी इन छोटी बच्चियों में क्या दिलचस्पी है? यहाँ पे बच्चियों की शादियाँ करवा के उनको रहायशी कमरे देने थे। अजमल चीमा का यहाँ पे मेरे से पहले भी बहुत आना जाना था, मैंने इस बंदे को यहाँ पे एंट्रेंस नहीं दिया। ये बच्चियाँ मेरी बेटियों की तरह हैं और मैं इनकी बेटियों की तरह ही मैंने हिफाजत की, बस इन बच्चियों को महफूज करें, बस मेरा यही मुतालबा। मेरा पेरेंट्स से है आपका रब्ता? हमारे सभी पेरेंट्स से रब्ते होते हैं बच्चियों के। आपने उनको इतला दी है? मुझे अभी तक मौका नहीं मिला इन्फॉर्म करने का। बाकी जो मामला था यहाँ पे वो सब बच्चों ने अपने वालदन को उसे अपने घर वालों को आगाह रखा हुआ है। बच्चियों ने अपने घर वालों को बताया हुआ है और उसके बावजूद उनके घर वाले भी नहीं आए? उनके घर वालों को नहीं पता आज यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे कैसे पुलिस दरवाजे पर जो यहाँ पे हुआ है उससे वालदा लाए नहीं। अगर हम यहाँ रहेंगे तो अल्लाह हमें इन सबको सवाब ही मिलेगा। हम यतीम बच्चों के यहाँ हमारी मैम के साथ रहने देंगे तो इनको सवाब मिलेगा, ना कि गुना। सब बेइंसाफ लोग हैं। बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पर इंसाफ तो चले बात की बात है, पहले तो तहफ़्फ़ुज़ बहुत ज़रूरी है। ये सब बच्चियाँ अगर गैर एतमादी का इजहार कर रही हैं तो फिर इस इदारे की जो साख है वो नहीं बचेगी। तो यकीनन एक बड़ी अजीब सी कंडीशन है। कुछ बच्चियाँ और मौजूद हैं, आप इधर आएँ। आप मुझे बताएँ क्या नाम है आपका? समिया। अच्छा समिया, मुझे ये बताएँ कि ये सब बच्चियाँ रो रही हैं, आखिर ऐसा क्या हो रहा है यहाँ पर? मैं सब बहुत ज़्यादा डर गई हैं कि जो दूसरी मैडम आएंगी वो बहुत मतलब कि शायद डीजी की तरफ से हो, और इस ये वाली मैडम ने हमारा बहुत अच्छे तरीके से ख्याल रखा है। जब डीजी आई थी ना तो उन्होंने मुझे भी कहा था मैं तुम्हारी शादी करवा दूँगी, कल कह रही थी कल लड़के आएंगे तुम लोगों को देखने के लिए, तुम लोगों ने तैयार हो क्या आना है, और भी बहुत कुछ। और बात करती थी वो भी बहुत बुरे तरीके से, ए औरत इधर देखो मेरी तरफ देखो, बहुत बुरे तरीके से। यहाँ पे मर्दों का आना जाना था जी, वो उन्होंने किधर बॉर्डर लिखवाई थी जो पढ़ी लिखी भी नहीं थी, उसके भाई थे वो यहाँ पे आते थे शर्ट्स उतार के बाहर लड़कियों के सामने घूमते थे, और मतलब कि बहुत बुरे तरीके से घूमते थे। एक और यहाँ पर बच्ची मौजूद है, इनसे बात करते हैं। आपका क्या नाम है? अनसा। आप मुझे बताएं कि क्या आपने देखा यहाँ पे, कितने अरसे से रह रही हो? साल हो
एक साल हो गए यहाँ पे, एक साल में क्या कुछ देखा है? तो डीजी तो चली गई है ना यहाँ से, हो सकता जो नई मैडम आए वो आप लोगों का ख्याल रखे। क्या किया था डीजी ने? उसने कहा था हम सबकी शादियाँ करवा दो, उसने कहा था इनको यहाँ पे नहीं रहने देना, इनकी शादियाँ करवा दो। आपकी मर्जी के खिलाफ तो कोई आपकी शादी नहीं कर सकता। क्या उम्र है आपकी? मेरी 12 साल। 12 साल आपकी उम्र है और वो 13 साल। 13 साल। 13 साल आपकी उम्र है और वो कह रहे हैं कि शादी करा देनी है आपको। आप कौन सी क्लास में पढ़ती हो? 7th क्लास में अभी पढ़ती हो। और बच्चियाँ आप यहाँ पर क्या करती हैं? मैं स्टाफ हूँ। आप मुझे बताएं, देखिए बच्चियाँ तो डर गई हुई हैं और उनका एतमाद नहीं रहा किसी और पे। आप स्टाफ, आपने क्या देखा है? क्या वाकई ये सब कुछ सच है? बच्चियाँ, मैं सुबह को आती थी 9 बजे, तो जब मैं आती थी तो बच्चियाँ यही कहती आज हमारे साथ ये हुआ, कभी कहते दूध बाप बेचता, कभी कुछ। तो सहमी थी, मैं मेरा दुकान था कहीं इनको गाइड करना, मैं करके समझा झुंझू के कर देती थी। तो ये छोटी बच्चियाँ ये बड़ी, मैंने कभी किसी को कुछ नहीं कहा। तो उसके बाद वो कभी शाम को मैडम आती थी, कभी सुबह को, मुझे नहीं पता। लेकिन ये है कि ये कह रही थी कि ये कमरा तैयार करो, वो करो, ये मुझे नहीं मुझे पता। इतना बता दें कि यहाँ पर गैर मर्दों का आना जाना था, और क्या वाकई बच्चियों की धमकियाँ उनको मिलवाया जाता था, तैयार होकर उनके सामने बैठाया जाता था? शादियों की जो है वो बच्चियाँ बात कर रही हैं। बता रही हूँ कि मैं 9 बजे आती थी तो 4 बजे चली जाती थी, तो किसाना तो रात भी खुला रहता था। उन दिन बच्चियों ने आपसे कभी शिकायत की इस तरह? हाँ, मैंने की। बच्चियों का तो मैं सुनती थी क्योंकि मैं इनके दरमियान में बैठती थी, बच्चियों का मैं सुनती थी क्योंकि मैंने बच्चियों के लिए ही होना था। ये बच्चियाँ तमाम खड़ी हैं, आप किसी से पूछ लें, मैं सब बच्चियों के साथ बराबर हूँ क्योंकि मैं रखी इसीलिए गई हूँ कि मैंने अपना काम ईमानदारी से। जी बिल्कुल, यहाँ पर बड़ी अजीब बंदूनाक सिचुएशन है, और बच्चियाँ हों, छोटी बच्चियाँ हों वो भी रो रही हैं, बड़ी बच्चियाँ हों उनको और ज़्यादा खौफ है। जो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है वो पुलिस के ज़रिए यहाँ के इंचार्ज का चार्ज छुड़वाना चाहता है क्योंकि डॉक्यूमेंटेड उनको जो है वो तब्दील कर दिया गया है। लेकिन बच्चियाँ जैसे ही ये सुन रही हैं वो कह रही हैं या तो हमें अपने पेरेंट्स के हवाले कर दिया जाए, किसी अपने घर वालों के हवाले कर दिया जाए, या फिर जो है वो हमें जो है वो यही नहीं मैडम के साथ रहने दिया जाए। हो गया इधर कशाना में रहते हुए, मैं इधर तलीम हासिल करने आई थी, लेकिन जो हमारी न्यू डीजी आई थी उसने हमारी शादियां करवाने के लिए 40 साल और 50 साल के लड़के लाई और कमरे डेकोरेट करवाए, और इधर स्टे उनको पहले करवाना था लड़कियों को यूज़ करके, उसके बाद उन्होंने शादी करनी थी। लेकिन हमारी मैडम अफशा ने उसके खिलाफ कदम उठाया और हमारा साथ दिया, लेकिन अब मैडम को डिस्चार्ज किया जा रहा तो हमारे हालात तो फिर वही आ जाएंगे, इसलिए हम इंसाफ चाहते। डीजी आई थी, उसने क्या सुना, मैं सारी बड़ी लड़कियों से कहा था कि क्या इनकी शादियां करवाई जाएं, इनके लिए सारे रूम्स ऊपर डेकोरेट करवाए जाएं, और दो तीन लड़कों को भी एक दिन बुलाया था, दो लड़कियों को भेजा था अंदर ऑफिस में, जिसमें से एक को उन्होंने पसंद भी कर लिया था, लेकिन बाद में हमारी मैडम गई थी उनके घर देखने तो वो उन्हें अच्छा नहीं लगा था, और अगली दफ़ा उन्होंने मेरा और एक और लड़की या उसका कहा था कि अब कल तुम दोनों ने जाना है, और बहुत बुरी थी वो हमारे साथ। कभी आप लोगों से कोई गलत काम तो नहीं करवाया गया? नहीं, वैसे जब आती थी बहुत गालियाँ देती थी, बुरे तरीके से सब बच्चों से बात करती थी, उन्हें अगर कोई बच्चे प्यार से जाते थे गले लगने तो उन्हें धक्का दे के दूर कर देती थी, और बहुत बुरा बिहेवियर करती थी।
किसी के सामने आने को कहा गया हो, फिर मिलने को कहा गया हो, फिर उनकी डीजी की तरफ से वो आई थी, वो एक आंटी थी ना, पढ़ी हुई भी नहीं थी, उनके भाई आते थे और उनके अलावा भी मर्द आते थे, और यहाँ पे और भी उनके हस्बैंड वगैरह मिनिस्टर साहब की तरफ से कोई लोग आए कभी? मिनिस्टर थे ना, उनके साथ कभी कोई बंदे आए जिनसे कहा गया? वो बताएं क्या, कौन आया था, क्या कहा? हमारी तालीम की सारा कुछ उन्हें किया, तो हम कैसे उनका साथ छोड़ सकते हैं।